योगेश टेक्निकल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें यूजफुल वीडियो देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, मैं योगेश टेक्निकल में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपका गैस गीज़र साउंड कर रहा है, यानी कि गैस गीज़र को ऑन करते ही साँ साँ की आवाज़ आती है, वो क्यों आती है, आज हम यही फॉल्ट फाइंडिंग इस वीडियो में करेंगे। इसलिए मैं आपको इस गैस गीज़र का साउंड सुनवा रहा हूँ ताकि आप अपने उस फॉल्ट को आइडेंटिफाई कर सकें। जो फॉल्ट आपके गैस गीज़र में आ रहा है, क्या ये दोनों फॉल्ट सेम हैं। तो आप कृपया इस क्लिप में उस साउंड को सुनिए और अपने गीज़र से इस साउंड की तुलना कीजिए। पीछे वाले क्लिप में उस साउंड को सुना। अब मैं आपको आगे इसकी फॉल्ट लाइन बताऊंगा, ऐसा क्यों होता है और इसे आप कैसे ठीक कर सकते हैं। वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, छोटा ही वीडियो है। जो अभी साउंड सुना, यह साउंड खतरनाक भी हो सकता है। इसका सीधा सा मतलब यह होता है कि आपका गीज़र पानी बहुत ज़्यादा गर्म कर रहा है और उसकी वजह से उसमें भाप बनना शुरू हो जाती है और यह साउंड उस भाप का ही होता है। अगर आपका थर्मोस्टेट ठीक प्रकार से काम कर रहा है तो ये आपका गीज़र ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा। अदरवाइज अगर आपका थर्मोस्टेट ठीक नहीं है तो दोस्तों इससे आपकी पाइप भी फट सकती है और कुछ ना कुछ नुकसान भी हो सकता है। ऐसा क्यों होता है दोस्तों? ऐसा इसलिए होता है कि अगर हम गीज़र की सर्विस टाइम टू टाइम नहीं करवाएंगे तो दोस्तों इसमें ब्लॉकेज बनना शुरू हो जाती है। कई बार तो गंदे पानी से यानी नमक वाले पानी से पाइपों के अंदर ब्लॉकेज हो जाती है और कई बार दोस्तों पानी की हमारी इनपुट कम हो जाती है तो भी यह समस्या उत्पन्न हो सकती है, और अगर पानी की आउटपुट कम हो जाती है तो भी यह समस्या उत्पन्न हो सकती है। आप इसे कैसे ठीक करें वो मैं आपको आगे क्लिप में बताऊँगा। सोल्यूशन यही है, या तो आप अपने गैस गीज़र की सर्विस करवाएं या फिर आप अपने पानी के फ्लो को चेक कीजिए। अगर उसमें पानी की इनपुट कम जा रही है तो आप उसे बढ़ाइए, और अगर पानी की आउटपुट भी कम आ रही है तो भी आपको वो बढ़ानी पड़ेगी, नहीं तो ये फॉल्ट आपका आता ही रहेगा। इसके लिए आपको वो सभी चीज़ें करनी होगी जिससे आपके पानी का फ्लो बढ़ सकता है। और अगर आप 3 बर्नर को चला रहे हो तो गैस की फ्लेम को कम करना पड़ेगा। अगर आप गैस की फ्लेम को ज़्यादा कर रहे हो तो आपको 2 बर्नर चलाने पड़ेंगे। यही वो सेटिंग है, आप वीडियो में देखते रहिए, मैं वही सेटिंग कर रहा हूं, आप इसे ध्यान से देखिए। आप ऐसी सेटिंग करके इस समस्या से भी बच सकते हैं, लेकिन इससे आपका पानी का जो फ्लो है और जो पानी का टेम्परेचर है वो कम या ज़्यादा हो सकता है। आपको ज़्यादा ठंड में ये प्रॉब्लम आ सकती है, इसलिए आपको उचित यही रहेगा कि आप इसकी सर्विस कराएं और इस समस्या का निवारण करें। देखिए दोस्तों, अगर मैंने 2 बर्नर को चलाया है तो गैस की फ्लेम को ज़्यादा कर दिया है, और अगर मैंने 3 बर्नर को चलाया है तो मैंने गैस की फ्लेम को कम कर दिया है। तभी आप इस समस्या से निजात पा सकते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर चेक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, मेरे वीडियो के बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।